بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء تاء جيم حاء خاء دال دال را زال صين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء يا هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نظر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغ. بڑی خوبصورت حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ سے نے فرمایا کہ اللہ تعالی ایسے شخص کو خوش رکھے. ہمارے بڑے ہمیں دعا دیتے ہیں تو بڑی پیاری دعا ہوتی ہے کہ بیٹا اللہ تمہیں خوش رکھے. اور پھر ہمارے سب سے بڑے ہمارے سب سے بزرگ وہ دعا دے رہے ہیں کہ اللہ اس شخص کو خوش رکھے. کس شخص کو؟ سمع منا حدیثن، جس نے ہماری کوئی حدیث سنی. فحفظہ، پھر اس کو یاد رکھا. حتی یبلغہ، یہاں تک کہ اسے پہنچا دیا. نبی کریم کی کوئی حدیث سننا، پھر اسے یاد رکھنا. اب یہاں یاد رکھنا سے مراد ذہن میں رکھیے گا کہ حافظ کی ٹرم جو اس دور میں استعمال ہوتی تھی، وہ الفاظ کا یاد رکھنا اور پھر اس پر عمل کرنا، ان دونوں کا مجموعہ حفظ کہلاتی تھی، اور پھر اس کو آگے پہنچانا. پھر دعا دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو جو یہ کام کرے. تو آپ یہاں پر بہت ساری احادیث سنتے ہیں، کوشش کیا کریں انہیں یاد رکھنے کی، اور پھر یاد رکھ کر اسے آگے پہنچانے کی، تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بڑی خوبصورت دعا ہے، ہم اس کے زمرے میں آ جائیں. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کل ہم نے الحمدللہ فیل کے ساتھ جملہ فیلیہ بھی پڑھ لیا تھا، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ جب آپ اٹھیں گے یہاں سے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سینکڑوں جملے بنا کر اٹھیں گے. تو کل اگر آپ تھوڑا سا کاؤنٹ کریں، وہ جو ہم نے مادے ڈسکس کیے تھے کل فیل ماضی کے، تو غالباً وہ 10 مادے ہم نے ڈسکس کیے تھے. 10 مادوں سے ہم نے فیل ماضی کی گردان مکمل کی تھی، اور 14 کو آپ اگر 10 سے ملٹیپلائی کریں تو وہ 140 جملے عربی زبان کے بنتے ہیں جو آپ کل سیکھ کر اٹھے تھے ادھر سے. آج کچھ مادے مزید ڈسکس کرتے ہیں. یہ 2 دن ہم لیں گے انشاءاللہ تعالی اس گردان کو پکا کرنے میں، کیونکہ یہ آپ کی بیس ہے، ذہن میں رکھیے گا، فیل کے اعتبار سے. اور اس وقت جو بورڈ پر آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو 2 کلرز میں یہ لکھا ہوا مل رہا ہے، ایک بلو کلر ہے اور ایک بلیک کلر ہے. تو اگر آپ فیل ماضی کی گردان کا ایک یونیورسل چارٹ بنانا چاہتے ہیں، تو جو بلیک کلر میں لکھا ہوا ملا ہے آپ کو، یہ تو ہر جگہ پر ایسے ہی ہوگا، حرکت اور حرف کے اعتبار سے. باقی جو بلو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ چینج ہوگا. فا عین لام، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں 99% افعال ایسے ہیں جن کا 3 حروف پر مشتمل کوئی نہ کوئی مادہ ہوتا ہے، میٹیریل ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور مادے کے حوالے سے ہم بات پہلے تفصیل سے کر چکے ہیں. تو فا عین لام تو آپ کو ہر جگہ پر ملے گا. باقی آپ جو بلیک کلر میں دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کا ایک یونیورسل چارٹ بن جائے گا. آپ کسی بھی فیل ماضی کی گردان کو سامنے رکھیں گے تو یہ چیز آپ کو ہر جگہ پر ملے گی جو بلیک کلر میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو ایک اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھ رہے ہیں. مزید ہم پریکٹس شروع کرتے ہیں. تا
कल हमने 10 मादे कर लिए थे, आज उसके बाद आगे करते हैं। जी पहला मादा मेरे पास मादा है नून जालाम नजला। पहला सीखा इससे बनेगा नजला। जी गर्दान आप करेंगे इसको नजला नजला नजलू नजलत नजलता नजलना नजलता नजलतुमा नजलतुम नजलती नजलतुमा नजलतुन्ना नजलतु नजलना। जी स्वाद दाल काफ स्वादा का सिद्क भी इससे निकला है। ठीक सच बोलना माजी में जब ये जाएगा तो सदा का उसने सच बोला। ठीक है उसने सच बोला सदा का तर्जुमा आपने करना है उसने सच कहा उसने सच बोला। सदका सदका सदकु सदकत सदकता सदकना सदकता सदकतुमा सदकतुम सदकती सदकतुमा सदकतुन्ना सदकतु सदकना। हाँ जी तुम दोनों ने सच कहा तुम वो उस उन थर्ड पर्सन तू तुम सेकंड पर्सन मैं हम फर्स्ट पर्सन। पर आपका जहन तेजी से चलना चाहिए तुम फौरी तौर पर आप पहुंचे इधर दोनों फौरी तौर पर पहुंचे यहां। ठीक है सच कहा अब या तो ये होगा या ये होगा। जब मैं जेंडर मेंशन ना करूं तो आपने मुजक्कर ही सीखा बोलना और यहां तो वैसे ही मुजक्कर मोनस दोनों सीखे सेम ही है तो सदक तुमा। हाँ जी मैंने सच कहा सदक तू हम दोनों ने सच कहा सदक ना उन मोनस ने सच कहा सदक ना। बस इसको लंबा करेंगे तो हम का मफहूम पैदा होगा अगर छोटा कर देंगे तो जमा मोनस का मफहूम आ जाएगा। जी नेक्स्ट ऑपोजिट होता है झूठ बोलना कज़बा उसने झूठ कहा। जी कज़बा कज़बा कज़बू कज़बत कज़बता कज़बना कज़बता कज़बतुमा कज़बतुम कज़बती कज़बतुमा कज़बतुन्ना कज़बतु कज़बना। माशाल्लाह आपकी आवाज जो है मुझे बता रही है कि कल थोड़ी सी मेहनत हुई है। जी नेक्स्ट वर्ड राजीम आइन ये लौटना ठीक है वापस आना इन माना में इस्तेमाल होता है। रजा वो लौटा रजा रजा आ रजा ऊ रजा हत रजा आता रजाना रजाता रजातुमा रजातुम रजाती रजातुमा रजातुन्ना रजातु रजाना। जी जुल्म लिखा हुआ आपको मिल रहा है जुल्म करना तो जब ये माजी की पहले सीखे में जाएगा तो बन जाएगा ज़ालमा उसने जुल्म किया। जी ज़ालमा ज़ालमा ज़लमू ज़लमत ज़लमता ज़लमना ज़लमता ज़लमतुमा ज़लमतुम ज़लमती ज़लमतुमा ज़लमतुन्ना ज़लमतु ज़लमना। हाँ जी हमने जुल्म किया ज़लम ना ठीक है तो एक दो आप डेली पढ़ते हैं रब्बाना ज़लमना अनफुसना तो रब्बाना देखिए इसका तर्जुमा आपको मालूम है रब्बाना नॉट रब्बुना रब्बुना होगा तो हमारा रब रब्बाना है तो ए हमारे रब वो मुनादा मुजाफ वाला कंसेप्ट ठीक है और ज़लमना हमने जुल्म किया आगे अनफुसना आ जाएगा उसके मानी भी आ जाएंगे और फिर आगे चलते चलते इंशाल्लाह ताला पूरी आयत आपके सामने आ जाएगी। ठीक जी रिस्क फौरी तौर पर एक मफहूम सामने आ जाता है। ठीक बुनियादी माना अता करना के होते हैं। ठीक रजा का उसने रिस्क दिया या उसने अता किया। जी रजा का रजा का रजकु रजकत रजकता रजकना रजकता रजकतुमा रजकतुम रजकती रजकतुमा रजकतुन्ना रजकतु रजकना। हमने अता किया रजकना वा मिम्मा रजक ना हुम युन्फिकून और उसमें से जो हमने उन्हें अदा किया वो खर्च करते हैं। जी नेक्स्ट वर्ड अच्छा सीन जीम दाल मादा हमने गलबन कल डिस्कस नहीं किया था
उसको भी कर लेते हैं। सीन जीम दाल, ठीक। सजदा, उसने सजदा किया। सजदा सजदा सजदू सजदत सजदता सजदना सजत्ता सजत्तुमा सजत्तुम सजत्ति सजत्तुमा सजत्तुन्न सजत्तु सजदना। मैंने सजदा किया सजत्तु, हमने सजदा किया सजदना, उन सब ने सजदा किया उन सब ने सजदा किया। यहां पर आपको ब्लिंक करता रहेगा, जब जेंडर मेंशन नहीं होगी तो ठक आपकी उंगली जहां चली जाएगी सजदु। वाइज कुल ना लिल मलाइका तिसजुदु लि आदमा फसजदु, फा अलग कर दें सजदु, तो उन सब ने सजदा किया इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। तो हम इंशाल्लाह ताला इस तरफ जाएंगे। अच्छा, यहां एक पॉइंट आपके जहन में शायद आया हो, गर्दान देखे चल रही थी, जिस तरह आबादा में भी आई थी ये बात, सजदा सजदा सजदु सजदत सजदता सजदना सजदता। यहां तक आप देखेंगे कि आपको दाल की आवाज सुनाई दे रही है, सजदा सजदा सजदु सजदत सजदता सजदना, दाल की आवाज आपको सुनाई दे रही है ना। इस तरीके से आके आपको दाल की आवाज खत्म नहीं आएगी, सजदता। उसकी वजह क्या? यह साउंड आती है आपको सजदता, दाल की आवाज नहीं आती। उसकी वजह यह है कि दाल और ता हम मखरज हुरूफ हैं, इनका जो निकलने का रास्ता है आप कह लें वो बिल्कुल एक ही है। तो ऐसी सूरत में भी अरब जो है वो उन हुरूफ को मर्ज कर देता है, ठीक है, दाल और ता इकट्ठे है, वरना उसूलन तो हमारा ये इस तरह बनता है सजदता। अब दाल और ता चूंकि हम मखरज हुरूफ हैं लिहाजा उन दोनों को मर्ज कर दिया गया और साउंड आपको सिर्फ ता की सुनाई देगी, और हमें हमारी सहूलत के लिए आपको ता पर शद लिखी मिलेगी, ताकि आपने इसको जीम की जबर को डायरेक्ट ता के साथ मिलाना है, दाल प्रोनाउंस नहीं करनी। सजत्ता सजत्तुमा सजत्तुम सजत्ति सजत्तुमा सजत्तुन्ना सजत्तु, अब यहां पर वापस आ गया सजदना, दाल की आवाज फिर वापस आ गई, ठीक हो गई। तो जहां ता और दाल इकट्ठे हुए वहां पर उनको मर्ज कर दिया गया जी। एक स्टेप और, इस स्टेप तक जाने के लिए आपको एक बात समझनी पड़ेगी उर्दू के एतबार से। पहले मैं आपके सामने कुछ अल्फाज लिखता हूं, आपने उन अल्फाज को प्रोनाउंस करना है। आपने इसको क्या पढ़ा? पढ़ा ये मैंने क्या लिखा? आप लोगों ने क्या सुना? मुझे आप बताएं कि मैंने इन तीन अल्फाज पर, जो पहला हर्फ है इसमें पा है, पा उर्दू अरबी में नहीं होता, इसे पे ही कहेंगे हम, इसे हरूफ तरजी के अतबार से पे, इसमें लाम और इसमें सीन, मैंने इन पर कोई हरकत डाली है? नहीं डाली ना। आपने इसको पढ़ा, इसको आपने लिखा पढ़ा, और इसको आपने सुना पढ़ा, क्यों? आपकी जुबान है। अगर आपसे कोई उर्दू सीख रहा हो, खुशकिस्मती है तो नहीं वैसे मुमकिन, कोई आपसे उर्दू सीख रहा हो और वो आपसे यह सवाल कर दे कि जी आपने इस पे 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 जबर क्यों पढ़ी, इस पे आपने जेर क्यों नहीं लिखी, इस पे आपने पेश क्यों नहीं लिखी, आपने इसको पढ़ा या पढ़ा, इसको आपने लखा या लुखा, इसको आपने सिना या सना क्यों नहीं किया, क्या जवाब देंगे आप? हमारी जुबान है ना, ठीक है, हम इसको ऐसे ही पढ़ते हैं। यह इसका बड़ा अच्छा जवाब है, इसका जवाब है उर्दू सीखनी है, ठीक। अगर सीखनी है
तो हम जैसे इसको बोलेंगे आपको इसे बोलना पड़ेगा, आपको ऐसे ही सीखना पड़ेगा, ठीक हो गया। तो ये सारी तमहीद मैंने इसलिए मान दिया कि हम सीख रहे हैं अरबी। अरब फेल माजी की गर्दान में, ये जो ऐन कलिमा आपको नजर आ रहा है ना, ऐन कलिमा, इसको जेर के साथ भी बोलता है। बिल्कुल इसी तरह अभी आपने पढ़ा की गर्दान की है, अब हम लिखा की गर्दान करने लगे हैं। ऐन कलिमा की हरकत वो चेंज कर देता है, यहां पर चेंज करेगा तो पूरी गर्दान में चेंज हो जाएगी, ठीक। तो कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं है, आप एक गर्दान पक्की कर चुके हैं तो इसलिए दूसरी गर्दान आपको करना कोई मुश्किल नहीं होगा। सिर्फ ऐन कलिमा की जेर के साथ इसे प्रोनाउंस कर दें, फाइला फाइला फाइलू फाइलत फाइलाता फाइलना फाइलता फाइलतुमा फाइलतुम फाइलती फाइलतुमा फाइलतुन्ना फाइलतु फाइलना। तो बिल्कुल वही चीज है, जिस तरह उर्दू सीखने वाले को कोई पता नहीं होता कि कहां पर इसको जबर पढ़नी है, कहां पर जेर पढ़नी है, कहां पर पेश पढ़नी है, सीख सीख कर उसे पता चलता है। या दूसरा तरीका होता है डिक्शनरी, डिक्शनरी आपको बताएगी अरबी जुबान में कि किस फेल में अरब ऐन कलिमा पर जेर पड़ता है, किस पर जबर पड़ता है, किस पर पेश पड़ता है, ठीक। तो इंशाल्लाह ताला मेरा ख्याल है सहूलत होगी होगी आपके लिए। बस बात जहन में यह रखनी है कि हमने अरबी सीखनी है, ठीक। हम कोई इतराज करने वाले नहीं होते जी अरब क्यों ऐसा करता है, वो जबर क्यों पड़ता है, जेर यहां क्यों पड़ता है, पेश क्यों पड़ता है, हमने उसे फॉलो करना है, हमने उसे सीखना है। और कुरान मजीद हम आपको मजीद ये चीजें सिखाएगा। तो अब जो हम वर्ब प्रैक्टिस कर रहे हैं वो तीन हरूफ पर मुश्तमिल मादे प्रैक्टिस करेंगे जिनके ऐन कलिमा पर जेर आती है। तो पहला इसमें वर्ब है हमारे पास फाराहा, ये मादा खुश होने के लिए इस्तेमाल होता है। अब इसमें ऐन कलिमा कौन सा है, रा। अब ये नहीं कि आपने ऐन कलिमा इसमें ढूंढना, आपके इसमें ऐन कलिमा है ही नहीं, इसमें वाकई ऐन कलिमा नहीं है, ऐन हर्फ नहीं है, लेकिन फा ऐन लाम को हमने स्टैंडर्ड माना है। पहला हर्फ फा कलिमा, दूसरा ऐन कलिमा, तीसरा लाम कलिमा। तो इसमें फा कलिमा तो है फा कलिमा के तौर पर, लेकिन जो ऐन कलिमा है वो रा के तौर पर है और लाम कलिमा हा के तौर पर है। तो इसमें अब आपने ऐन कलिमा को जेर के साथ पढ़ना है और फिर गर्दान करनी है। फरेहा के माना होंगे वो खुश हुआ, ठीक। फरेहा फरेहा फरेहू फरेहत फरेहता फरेहना फरेहता फरेहतुमा फरेहतुम फरेहती फरेहतुमा फरेहतुन फरेहतु फरेहना। मैं खुश हुआ फरेहतु, आप सब खुश हुए, आप से मुराद, अब उर्दू है ना तो तुम मैं आपको कहूं तो अच्छा नहीं लगेगा, आप सब खुश हुए फरेहतु। अब मैं एक काम करता हूं कि ऐन कलिमा साथ जेर भी कर देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। जी दूसरा मादा ऐन मीम लाम, आपका ऐन कलिमा कौन सा है, मीम। इसे अच्छी तरह पहचान कर लें, ऐन कलिमा आपका मीम, इस पे आपने जेर के साथ पढ़ना है। आमिला अमल अमल करना, आमिला उसने अमल किया, आमिला आमिला आमिलू आमिलत आमिलाता आमिलना अमिलता अमिलतुमा अमिलतुम अमिलती अमिलतुमा अमिलतुन्न अमिलतु अमिलना। उन सब ने अमल किया, आमिलू इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस सालिहात, ठीक है। तो आमिलू और उन्होंने अमल किए नेक, इस तरीके से हम इसको चलेंगे। वही हरूफ हैं, आगे पीछे हो गए, ऐन कलिमा की जेर के साथ आलिमा, उसने जाना, ठीक।
आलिमा आलिमा आलिमु आलिमत आलिमना आलिमता आलिमतुमा आलिमतुम आलिमती आलिमतुमा आलिमतुन्ना आलिमतु आलिमना आलिमना कद आलिमना मा तनकुसुल अर्ज़ु मिन्हु। और हदीस मैंने आपको सुनाई थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम के बेटे के दोनों कदम नहीं हिल सकेंगे अपनी जगह से जब तक उससे पांच बातों के बारे में पूछ नहीं लिया जाएगा। उसमें पांचवा जो सवाल था वो क्या था, माजा आमिला। अब देखें माजा हम पढ़ चुके हैं, पढ़ा है कहां पढ़ा है, अस्मा इस्तेफाम में मां क्या, मां के साथ जा भी लगता है बाज़ वक़्त, माजा माजा आमिला क्या कुछ अमल किया, क्या अमल किया, फीमा आलिमा उस पर जो इल्म हासिल किया जो जाना उस पर अमल क्या किया, माजा आमिला फीमा आलिमा। ठीक है, तो ये दोनों अल्फाज इस्तेमाल हुए। तो थोड़ा थोड़ा अब मैं जो आपको यहां पर हदीस है कोई आयत सुनाता हूं तो थोड़ा थोड़ा आप गौर किया करें और आज से ये प्रैक्टिस कर लें अब कि नमाज में तवज्जो करें, कुछ पूरी नमाज में इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपको फर्क महसूस होगा। इससे पहले जो आप नमाज पढ़ते थे तो अब कुछ ना कुछ आपको अल्फाज आपके कानों में वो आएंगे जो आप यहां पढ़ते होंगे इंशाल्लाह ताला। इससे बढ़ाते जाएंगे तो एक वक्त आएगा आपको कुरान मजीद समझ में आने वाला जी। हा मीम दाल आयन कलिमा जेर हामिदा हम्द हम्द करना हामिदा उसने हम्द की हामिदा हामिदा हामिदू हामिदत हामिदता हामिदना हामिदता हामिदतुमा हामिदतुम हामिदती हामिदतुमा हामिदतुन्ना हामिदतु हामिदना। अब यहां फिर वो दाल और ता मर्ज वो क्लियर हो गया। ठीक हम करते हैं आप जब रुकू में जाते हैं तो उसके बाद उठते हैं क्या कहते हैं समी अल्लाहु लिमन, यानी अब देखें उसको आप अलग अलग करेंगे ना तो आपको बहुत मजा आएगा समिया। अब ये भी सामिया अगला वर्ब हमारा यही होगा समिया सामिया उसने सुना समी अल्लाहु अल्लाह ने सुना किसको लिमन उसको जिसने हामिदा हमद की हु उसकी समी अल्लाहु लिमन हामिदा। ठीक तो इसी तरह आप इंशाल्लाह ताला आगे आगे फिर रब्बाना अब उसका तर्जुमा आपको आता है देख लें रब्बाना का क्या तर्जुमा है ए हमारे रब रब्बाना लकल हम्दु अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफ है तमाम शुक्र अल्लाह के लिए है अल्हम्दुलका तमाम तारीफ तमाम शुक्र तेरे लिए है लिल्लाहिल हम्द जोर दिया तो कायम मकाम खबर को शुरू में ले आए लिल्लाहिल हम्द अल्लाह ही की है तमाम तारीफ तमाम शुक्र लकल हम्दु तेरे लिए ही है तमाम शुक्र तेरे लिए ही तमाम तारीफ तो रब्बाना लकल हम्द या इसको रब्बाना वलकल हम्द भी पढ़ा जाता है। तो ये देखें ये आपको अरबी आती है इसकी ग्रामेटिकली आपको पता चल गया ये तो हामिदा का हो गया। अब अगला नेक्स्ट आपका मादा है सीन ही माइन समया उसने सुना समया समया समयु समयात समयाता समयना समयता समयतुमा समयतुम समयति समयतुमा समयतुन्ना समयतु समयना। ठीक हम सबने सुना समयना रब्बाना इन्नाना समयना मुनादियन ए हमारे रब इन्ना ना पढ़ चुके हैं यकीनन हम समेना हमने सुना मुनादियन एक निदा देने वाले को। ठीक तो इस तरह हम इंशाल्लाह चलेंगे आगे जी। नेक्स्ट वर्ब हासिनबा हासिबा गुमान करना के मानी में इस्तेमाल होता है हासिबा उसने गुमान किया हासिबा हासिबा हसीबू हसीबत हसीबता हसीबना हसिबता हसिबतुमा हसिबतुम हसिबती हसिबतुमा हसिबतुन्न हसिबतु हसिबना आ हसीबन नासु युतराकु हसीबा। सूरह अनकबूत की पहली जो आयात है उनमें बहुत खूबसूरत आयात है अलिफ लाम मीम आ हसीबन नासु युतराकु
क्या लोगों ने गुमान किया कि उन्हें छोड़ दिया जाएगा? अई यकूलू कि वो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान ले आए। वहुम ला युफ्तनून, उन्हें आजमाया नहीं जाएगा। महज ये कहने पर कि हम ईमान ले आए बस फारिग। अफा हसिबतुम, हसिबतुम आ हमजा इस्तेफाम, डिटेल से बताऊंगा तो आयात रेफरेंस के तौर पे मैं आपके सामने रख रहा हूं। सवालिया बनाएंगे तो जुमले को आ या हल लगाते हैं ना, तो शुरू में आ लग गया। आ हसिबतुम, फा लगेगा तो फा का इस्तेमाल हल के साथ कैसे होता है, आ के साथ कैसे होता है, ये डिटेल से बाद में बताऊंगा। वो हमजा इस्तेफामिया के साथ होता है तो बाद में आता है फा। अफा हसिबतुम, तो क्या तुमने गुमान किया, अन्नामा खलकनाकुम अबसा, हमने तुम्हें बेकार पैदा किया, तुम बेकार पैदा किए गए हो? नहीं, तुम्हारा मकसद है एक, ठीक। और वो मकसद कौन बताएगा हमें? कुरान हमें बताएगा कि बंदे का इस दुनिया में पैदा किए जाने का मकसद क्या है। इस वक्त कसीर तादाद इंसानों की जो जिंदगी गुजार रही है वो बिल्कुल जानवरों की तरह जिंदगी गुजार रही है। पैदा होता है इंसान, अपनी जिंदगी गुजारता है, खाता है, पीता है, अपनी नस्ल बढ़ाता है, मर जाता है। इसे अशरफुल मखलूकात कहा गया है, तो बस इस काम के लिए। ये काम तो जानवर भी करते हैं, फर्क क्या रह गया इंसान और जानवरों में? इसलिए कहा गया था ना कि वलकद ज़रअना ली जहन्नमा कसीरन मिनल जिन्नी वल इंस, हमने जहन्नुम के लिए बहुत से इंसानों जिन्हों को पैदा किया। लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा, सोचते नहीं है, आंखें हैं देखते नहीं, कान है सुनते नहीं। उलाइका कल अनाम, ये जानवरों की तरह है। जानवर बल हुम अदल, बल्कि उनसे भी गए गुजरे। मेरा आपका इस दुनिया में आने का मकसद क्या है? ठीक, ये मकसद कुरान बताएगा कि आपका मकसद क्या है। कुरान तो कहता है हमने तुम्हें बेकार पैदा नहीं किया, तुम्हारा एक मकसद है, ठीक, और तुम बस ये कहने पर कि हम ईमान लाए छूट जाओगे? नो जी। नेक्स्ट वर्ड जी, शीन राबा, शरेबा, पीने के लिए इस्तेमाल होता है। शरेबा, उसने पिया। शरेबा, शरेबा, शरेबू, शरेबत, शरेबता, शरेबना, शरेबता, शरेबतुमा, शरेबतुम, शरेबती, शरेबतुमा, शरेबतुन्ना, शरेबतु, शरेबना। हाँ जी, उन दोनों ने पिया। जब आप पहले बोल देते हैं जल्दी से, उसको फिर कवर करने में देर लगती है, तो इसलिए पहले आप सोचें फिर बोले। हाँ जी, उन दोनों ने पिया। उन पर चले जाएं, उन पे चले जाएं, उन पे पहुंच गए, दोनों पे पहुंच जाएं। अब दोनों पे आप यहां इस तरह से आप लिंक कर रहे हैं। अब अगर मैंने जेंडर मेंशन नहीं की तो ठक आप ये सीधा बोल देंगे शरीबा। जी, हम दोनों ने पिया, शरीब ना, तुम सबने पिया, शरीब तुम, तुम सब मोनस ने पिया, शरीब तुन्ना, ठीक है, उन सब मोनस ने पिया, शरीब ना, तूने पिया, जेंडर मेंशन नहीं है, शरीबता, तू एक मोनस ने पिया तो फिर शरीब ही होगा, ठीक है, ये इसका ख्याल रखना जी। राहामीम, रहम, आइन कलिमा के ज़ेर के साथ, राहिमा, उसने रहम किया। राहिमा, रहिमा, रहिमु, रहिमत, रहिमता, रहिमना, रहिमता, रहिमतुमा, रहिमतुम, रहिमती, रहिमतुमा, रहिमतुन्ना, रहिमतु, रहिमना। शीन हादाल, शहीदा, शहादा देना, गवाही देना, ठीक, मौजूद होना, इन माना में इस्तेमाल होता है। शाहिदा, उसने गवाही दी।
शाहिदा शाहिदा शहीदू शहीदत शहीदता शहीदना शहीदता शहीदतुमा शहीदतुम शहीदती शहीदतुमा शहीदतुन्ना शहीदतु शहीदना। उसने गवाही दी शहीदा, ठीक। इंशाल्लाह आगे हम चलेंगे। अब हम वो उस जो है ना, उसने गवाही दी, तो आपके ज़हन में सवाल पैदा होगा किसने गवाही दी, उसको हम मेंशन करेंगे, हम कहेंगे जैद ने गवाही दी। इंशाल्लाह अगला सेप हमारा ये होगा। तो शाहिदा जैदुन, ये तफसील से हम पढ़ेंगे। एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं कि सूरह यूसुफ में अल्फाज हैं वह शाहिदा शाहिदुन, एक गवाही देने वाले ने गवाही दी, मिन अहलिहा उसके घर वालों में से, उस औरत के घर वालों में से। तुम सबने गवाही दी, शहीद तुम सबने गवाही क्यों दी। अब ये कोई नई चीज नहीं है, सिर्फ क्यों के लिए आपने जो अस्माए इस्तेफाम पढ़े हैं वो इसके शुरू में लगा देंगे। क्योंकि अरबी क्या होती है, क्यों। मैंने आपसे कहा था जब अस्माए इस्तेफाम पढ़े थे, मैंने कहा था आपने कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ ये 10 12 13 14 अस्माए इस्तेफाम है इनके मानी याद करने हैं, ये काम आपने सिर्फ करना है। क्योंकि मुझे जब जरूरत पड़ेगी कि क्यों की अरबी क्या है, तो आपने उसमें से उस क्यों की अरबी उठा के मुझे बता दी। अब मैं क्यों की अंग्रेजी आपसे पूछूं तो आप फौरी बता देंगे, मुझे बता देंगे ना वाय। इसलिए कि अंग्रेजी घुसी हुई है हमारे अंदर, लेमा हमारे अंदर नहीं घुसा हुआ। लेमा वाय लेमा। तुम सबने गवाही दी, शहीद तुम। तुम सबने गवाही क्यों दी, लेमा शहीद तुम। उस दिन जब अल्लाह ताला मुजरिमों के मुंह को सील कर देंगे, अल यौमा नख्तिमु अला अफवाही, हम तुम्हारे मुंह जो है वो सील कर देंगे, बंद कर देंगे। वा तुकल्लिमुना अयदीहिम, और उनके हाथ हमसे बात करेंगे और उनके पांव गवाही देंगे। फिर वो जो इंसान उनसे कहेगा आजा से, लिमा शहीदतुम अलैना, तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी। तो फिर कहेंगे कि आज हमें उस रब ने कुएते गुआई अदा की जिसने सबको कुएते गुआई अदा की, उसका हुक्म था तो हमें अल्लाह ताला ने कहा तो हम बोलने लगे, ठीक है। तो ये सब आज आप बोलेंगे, ये जो आज बोलती है ये उस दिन चुप होगी। जी नेक्स्ट वर्ड काफ बालाम, आइन कलिमा ज़ेर के साथ, कबीला कबूल करना, इन माना में कबीला कबिला कबिला कबिलू कबिलत कबिलता कबिलना कबिलता कबिलतुमा कबिलतुम कबिलती कबिलतुमा कबिलतुन्ना कबिलतु कबिलना। मैंने कबूल किया कबिलतु, आमंतु बिल्लाही कमा हुआ बी अस्माईही व सिफातीही व कबिलतु जमिया अहकाम, और मैंने कबूल किया उसके तमाम अहकाम। ये हमारा ईमान मुफस्सल और ईमान मुजमल जो कभी पढ़ाए जाते थे सिखाए जाते थे बचपन में, शायद अब नहीं है, ठीक। उस वक्त होता था कि ये हमारे ईमानियात में हमारी बुनियादें हैं। खत्म हो गए, कितने मादे किए हमने इसके, काउंट करी कीजिए उसको, 14 से मल्टीप्लाई कीजिए और रिजल्ट निकालना है आपने मुझे, एंड पे बताना है मैथ जिसका अच्छा है कि जी कुल हमने कितने जुमला फेलिया यहां पर बनाए आज। नहीं जी, पढ़ा की बात हो गई, लिखा की बात हो गई, अब सुना की बात कर लेते हैं, ठीक है। सुना से मुराद क्या है, आयन कलिमा पेश वाला, प्याला लफ्ज क्या बन गया, फाउला फाउला। पहले आप मेरी जुबान से सुनेंगे क्योंकि इन तीनों गर्दानों में सबसे मुश्किल गर्दान यही है, इसकी वजह यह है आपको पता चल जाएगा। फाउला फाउला फाउलू फाउलत फाउलता फाउलना फाउलता फाउलतुमा फाउलतुम फाउलती फाउलतुमा फाउलतुन्ना फाउलतु फाउलना।
अब देखिए पेश हरकत जो है ना यह जबान से आसानी से नहीं निकलती, और यही वजह है कि अरब इस डाई पर खुद भी बहुत कम अल्फाज बोलता है। फौला पर अब हम प्रैक्टिस करते हैं। पहला वर्ब है काफ राबा, आइन कलीमा की पेश के साथ बोल रहे हैं तो कारोबा, वो करीब हुआ, ठीक। कारोबा कारोबा करुबू करुबत करुबता करुबना करुबता करुबतुमा करुबतुम करुबती करुबतुमा करुबतुन्ना करुबतु करुबना। नेक्स्ट बाउदा, वो दूर हुआ। बाउदा बाउदा बाउदू बाउदत बाउदता बाउदना बाउत्ता बाउत्तुमा बाउत्तुम बाउत्ती बाउत्तुमा बाउत्तुन्ना बाउत्तु बाउदना। जी करुमा, वो बाइज्जत हुआ, ठीक है, वो बाइज्जत है। करुमा करुमा करुमु करुमत करुमता करुमना करुमता करुमतुमा करुमतुम करुमती करुमतुमा करुमतुन्न करुमतु करुमना। जी नेक्स्ट फकुला, भारी होना, ठीक है, वो भारी हुआ। फकुला फकुला सकुलु सकुलत सकुलता सकुलना सकुलता सकुलतुमा सकुलतुम सकुलती सकुलतुमा सकुलतुन्न सकुलतु सकुलना। वो भारी हुई, वो भारी हुई। वो भारी हुई सकुलत फम्मा मन सकुलत मवाजीन फहुआ फी ईशतिर्रादिया, ठीक। बस इसके वजन भारी हुए। अब तर्जुमा हमने सकुलत का किया, वो भारी हुई, अब यहां पर हम कर रहे हैं कि उनके वजन भारी हुए, तो ये फर्क क्यों हुआ, ये आगे की चीजें जो हम इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे। नहीं जी, अल्हम्दुलिल्लाह चार हमने मादे ये प्रैक्टिस कर लिए, तो एंड रिजल्ट आपका क्या निकला इन तीनों आप कह लें कि एक्सरसाइजेस के साथ, कि अरबी जुबान में हमने फेल माजी की तीन डाइस पढ़ ली। कौन कौन सी? फाला फाइला फाउला, तीन डाइस, बाकी सब वही है, सिर्फ ऐन कलिमा जो है वो तब्दील हो रहा है, कहीं जबर आ रही है, कहीं जेर आ रही है, कहीं पेश आ रही है। अगर एक स्टार्टिंग में आ गई जेर तो पूरी गर्दान में जेर चलेगी, ध्यान में रखिएगा। ये नहीं होगा कि आप स्टार्ट जेर से ले लें और दरमियान में एंड पेश पे कर दें, नो। जेर से शुरू है तो जेर तक इख्तिताम, जबर से शुरू है तो जबर तक इख्तिताम, पेश से शुरू है तो पेश तक इख्तिताम। पता कैसे चलेगा कि कौन सा मादा इन कलिमा की जबर के साथ आना है, जेर के साथ आना है, पेश के साथ आना है? या तो कुरान मजीद बताएगा आपको, कुरान मजीद हमारे लिए ऑथेंटिक सोर्स है अरबी जुबान में फेल के बताने के लिए, ठीक। या दूसरा तरीका ही होगा, हम डिक्शनरी देखेंगे, ठीक। तीसरा, वो मैं आपके लिए इधर मौजूद हूं, इस क्लास में तो मैं बता दिया करूंगा, उसके बाद के काम जो है वो आपके हैं, बाद में आप कुरान मजीद पढ़ते हुए मालूम करेंगे या डिक्शनरी देख के पता चलेंगे। डिक्शनरी अरबी जुबान की कैसे देखी जाती है वो भी इंशाल्लाह ताला मैं आपको बता दूंगा। तो ये चीजें अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है, अब हम एक स्टेप आगे चलने लगे। मैंने आपसे कहा था कि इंशाल्लाह ताला फेल पढ़ते हुए आपको जुमला फेलिया बनाना आ जाएगा, और वो आ चुका है आपके सामने। मैं जुमला लिख रहा हूं, उसने पिया, कि एक पूरा जुमला फेलिया है, ठीक। जुमला फेलिया के कम अज कम दो हिस्से होंगे, उनकी आपने तलाश करनी है, आपका काम यह है, ये लाजमी करना है आपने। डायरेक्ट जब भी आप बोलेंगे गड़बड़ होगी, मैंने आप कोशिश की है एक एक स्टेप देने की, ठीक, बिल्कुल एक स्टेप, फिर उसके बाद छोटा, फिर मैंने ये भी नहीं कहा कि आप दो स्टेप ऊपर ले जाए, ठीक, और ये भी नहीं कहा कि आप छलांगे लगाएं, नो। ये सीढ़ियां जो है मकसद के लिए होती है। वो एक साहब थे, वो उनकी टांग टूट गई, तो उनके दोस्त उनकी आदत के लिए गए, तो पूछा भाई टांग कैसे टूटी, कहने लगे कि वो तुम्हें सीढ़ी नजर आ रही है सामने,
कहता हाँ जी, कहता ये मुझे नजर नहीं आई थी। तो ये सीढ़ी असल में स्टेप्स आप एक एक करके, अगर आप डायरेक्ट कोशिश करेंगे तो फिर नतीजा खतरनाक हो सकता है। उसने पिया, इसमें आपने जुमला फेलिया पहचान लिया, ठीक है, फेल का तस्करा। अब उर्दू जुबान का जुमला फेलिया ध्यान में रखिएगा, फर्क होगा। आप कहेंगे तो शुरू हो रहा है उससे, तो ये इसमें है। हम उर्दू मुहावरे में इसको ऐसे ही बोलेंगे, वरना हमें कहना चाहिए पिया उसने। आप कहेंगे पिया उसने हो तो जुमला फेलिया बनता है ना, लेकिन आप फेल आ गया बीच में तो आप इसे जुमला फेलिया मानेंगे, ठीक। उसने पिया, इसमें आपका फेल क्या है? पिया, ये आपका फेल है। और साथ आपको यह भी पता होना चाहिए कि कौन सा फेल है, माजी है या मुजारे है। अब चूंकि हमने माजी पढ़ा है, इसी एग्जांपल मैं आपके सामने माजी की रखूंगा, पिया आपका फेल है, माजी है। अब जाहिर है मैंने आपको बताया था कि कोई भी फेल फाइल के बगैर नहीं हो सकता, उसका कोई ना कोई फाइल होगा। अब इसका फाइल कौन है? उसने, ठीक हो गया। ये आपने फेल और फाइल मुकम्मल कर लिए। और फाइल आपको पता है कि जमीर की शक्ल में जब भी होता है तो गर्दान ही चलती है, हम गर्दान की तरफ रुजू करते हैं। अब दो चीजें आपको मालूम होनी चाहिए, एक पीने के लिए मादा क्या इस्तेमाल करता है अरब, ठीक है, वो आपको पता चल गया जी, शीन राबा शरबत से आपको याद आ जाएगा। फिर दूसरी बात कि अब इसको मैंने फाला की डाई से इस्तेमाल करना है, फाइला की डाई से इस्तेमाल करना है, फाउला की डाई से इस्तेमाल करना है, ये चीज आपको डिक्शनरी बता देगी या कहीं नोट्स में आपको पता चल जाएगा। तो रिजल्ट निकला कि जी इसको मैंने जेर के साथ यानी फाइला की डाई से इस वर्ब को अदा करना है। तो उसने पिया, आपका फाइल थर्ड पर्सन है, लिहाजा आप वाहिद मुजक्कर पे जो भी सीखा होगा वो उठाएंगे और यहां पेस्ट कर देंगे, वो आपका बन जाएगा शरीफा। तुम सब ने लिखा, जुमला फेलिया फेल लिखा, ये आपका फेल हो गया। फाइल तुम सब। अब दो चीजें आपको मालूम होनी चाहिए, लिखने के लिए मादा क्या इस्तेमाल होता है वो आपके नोट्स में नहीं लिखा, ठीक, वो मैं आपको बता देता हूं। लिखने के लिए काफ ता बा, किताब इसे लफ्ज निकला है, ठीक है। अब अगली बात, फाला से लाना है, फाइला से लाना है, फाउला से लाना है, ये आपको डिक्शनरी बता देगी। ये लाना है आपने किससे? फाला से। अब आप देख रहे हैं कि आपका फाइल तुम सब है, तुम सब से मुराद है सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन जमा, और जेंडर मेंशन नहीं है लिहाजा मुजक्कर, तो तुम वाला जो सीखा है ना वो एग्जैक्ट होगा। आप शुरू से बेशक ले जाएं, अगर आप माशाल्लाह ज्यादा अच्छे हैं तो डायरेक्ट भी पहुंच सकते हैं, नहीं तो आप कताबा से शुरू कर लें, कताबा कताबा कताबू कताबत कताबाता कतबना कतबता कतबतुमा कतबतुम, तो आपका रिक्वायर्ड वर्ब जो हो गया, जुमला हो गया कतबतुम। तुम सब ने लिखा, मैंने पढ़ा, फेल पढ़ा, फाइल मैं। पढ़ने के लिए क्या मादा इस्तेमाल होता है, किस डाई से आना है, नोट्स में नहीं है आपके, आपको मैं बताता हूं, काफ रा हमजा। अब कौन सी डाई आएगी? फाला फाइला फाउला फाला करा। मैंने पढ़ा, आप जाएंगे वाहिद मुतकल्लिम की तरफ, करा करा आ करा ऊ करा अत करा अता करा ना करा ता करा तुमा करा तुम करा ती करा तुमा करा तुन्ना करा तू।
करातू, मैंने पढ़ा। आपको मैंने उसने हदीस सुनाई थी ना कि कब्र में जब पूछेंगे फरिश्ते कि वमा युदरी का, तुम्हें ये बातें कैसे मालूम हुई, तो वो कहेगा करातू किताब अल्लाह, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी। अब इस जुमले में देखें सिर्फ एक किताब अल्लाह रह गया, उसकी हैसियत क्या है जुमले में मफूल किया है, ये हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा इंशाल्लाह ताला। ये हम एक एक चीज आगे करके जा रहे हैं, तो थोड़ा सा बस आप गौर व फिक्र जो है वो करना शुरू कर दें। नहीं जी, बात क्लियर होगी। अब मैं बहुत अहम बात आपको बताने लगा हूं, उसको स्टार्ट करने लगा हूं, एंड उसका इंशाल्लाह ताला कल होगा, लेकिन आप इसको समझ लें यहां तक। इस उम्मीद के साथ कोई क्वेश्चन आपके जहन में है तो यहां तक क्लियर है? क्लियर जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जुमला आपके पास लिखा हुआ था उसने पिया, एक जुमला और लिखता हूं, जैद ने पिया। इस जुमले का फाइल और फेल का जरा तयन कर लें। फेल इसमें क्या है? पिया ही है, और अब फाइल कौन है? जैद। दोनों जुमलों में फर्क क्या है? ये दो जुमले हैं, इन दोनों जुमलों में फेल भी है फाइल भी है, और ये हो गई होगा। जो फाइल है उसमें आप देख रहे हैं कि पहले जुमले में फाइल आपका जमीर की सूरत में आया, और दूसरे जुमले में आपका फाइल जो है वो जमीर नहीं है बल्कि जाहिर हो गया। दो टर्म्स मैंने आपसे कही थी ना, हम दो टर्म्स इस्तेमाल करेंगे, एक इस्म जमीर एक इस्म जाहिर। ठीक हो गया? तो अब इस बात को भी अच्छी तरह ध्यान में रख लें। ये छोटी छोटी चीजें जो आपके नोट्स में मौजूद नहीं है ध्यान रखिएगा, इसने जैसे मैंने आपको कैबलरी में ऐड किया कुछ जैसे करा का कताबा का, तो ये आप ऐड करते रहे, नोट्स इसलिए आपके पास है कि आप इसमें वो चीजें, यही आपकी भी कैबलरी है। कभी भी डिक्शनरी हाथ में लेने से याद करने से कैबलरी नहीं बढ़ती, ध्यान में रखिएगा। इसी तरह आप जो चीज सीखते हैं उसे अपने जहन में रख लें, ये कैबलरी आपकी बढ़ेगी। फाइल की दो सूरतें आपके सामने होंगी, फाइल या तो आपका इस्म जमीर होगा या फिर इस्म जाहिर होगा। होगा जरूर, फाइल होना ही होना है, कोई भी फेल फाइल के बाहर नहीं हो सकता। अब फाइल की दो सूरतें हो सकती हैं, या तो वो जमीर की सूरत में होगा या फिर वो जाहिर की सूरत में होगा। नेक्स्ट बात, जब आपका फाइल जमीर की सूरत में हो तो गर्दान चलती है, आपने गर्दान की तरफ रुजू करना है, बहुत अहम बात है। जब भी आपका फाइल जमीर की सूरत में होगा तो आपने गर्दान की तरफ रुजू करना है, वो तू मैं हम तुम सब हम सब वो दो तुम दो, ये सारे फाइल जमीर की सूरत में, लिहाजा आप गर्दान की तरफ रुजू करेंगे। लेकिन जब आपका फाइल इस्म जाहिर होगा तो हमने क्या करना है, ये अब हमारा अहम तरीन टॉपिक शुरू होने लगा है, जो कि जुमला फेलिया का सबसे अहम टॉपिक है, सबसे अहम टॉपिक है। एक बात यहां और नोट कर लें कि ये जब आपका फाइल जाहिर होता है ये किस सूरत में हो सकता है, पर्सन के एतबार से, थर्ड पर्सन सेकेंड पर्सन फर्स्ट पर्सन, क्या तीनों सूरतों में फाइल आपका जाहिर हो सकता है या नहीं? देखिए मैं बात कर रहा हूं आपसे, मैं फर्स्ट पर्सन हूं, आप मेरे मुखातिब हैं, आप सेकंड पर्सन हैं। मैं ये नहीं कहता हूं मैं आमिर लिख रहा हूं, तो मैं लिख रहा हूं, ये नहीं कहूंगा कि तुम अयूब पढ़ रहे हो, वो तुम पढ़ रहे हो। फाइल आपका इस्म जाहिर कब होगा? थर्ड पर्सन की सूरत में, ना सेकंड पर्सन की सूरत में आप उसे जाहिर करेंगे अभी, ना फर्स्ट पर्सन की सूरत। ठीक, एक एक स्टेप आगे हमें इसको चलना है। तो आपका फाइल इस्म जाहिर कब होगा? थर्ड पर्सन की सूरत में। जुमला फेलिया का अहम तरीन कायदा, ये हमारी हेडिंग है इसकी।
اس کو تو آپ نے بڑا سارا کر کے خوبصورت سا کلر ٹھیک ہے اور اپنے بیڈ کے سامنے کہیں دیوار پہ لگا لینا. یہ آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے جملہ فعلیہ کا اہم طریقہ جب تک آپ فیل پڑھ رہے ہیں. پڑھیں گے تو یاد رہے گا, بھول جائیں گے. جملہ فعلیہ کا اہم ترین قاعدہ, جملہ فعلیہ کا اہم ترین قاعدہ یہ ہے کہ جب جملہ فعلیہ میں آپ کا فاعل اسم ظاہر ہو, جملہ فعلیہ میں جب آپ کا فاعل اسم ظاہر ہو اور وہ کب ہوگا, تھرڈ پرسن کی صورت میں, تو فعل ہمیشہ واحد آتا ہے. ایکسپلین ابھی میں کرتا ہوں اس بات کو. جملہ فعلیہ میں آپ کا فاعل اسم ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ واحد استعمال ہوتا ہے. اب اس کی ایکسپلینیشن میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. تین جملے لکھے ہیں, وہ داخل ہوا, وہ دونوں داخل ہوئے, وہ سب داخل ہوئے. تین جملے, ان تینوں جملوں میں مجھے بتایا آپ کا فائل ضمیر ہے یا ظاہر ہے, یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے. آپ کا کام بس اتنا ہے, ضمیر ہے. ضمیر جب آپ کا فائل ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں, گردان چلتی ہے. تو وہ داخل ہوا کہ عربی کیا ہوگی, داخلہ. وہ دونوں داخل ہوئے, داخلہ. ماشاءاللہ, وہ سب داخل ہوئے, دخلوا. یہاں تک الحمدللہ کلیئر ہے. اب وہ جو فائل ہے نا, ان تینوں جملوں میں میں اس فائل کو ظاہر کر رہا ہوں. لڑکا داخل ہوا, دو لڑکے داخل ہوئے, لڑکے داخل ہوئے. اب آپ کا فائل ظاہر ہو گیا. پہلے جملے میں فائل آپ کا واحد ہے, دوسرے جملے میں فائل آپ کا مثنی ہے, تیسرے جملے میں فائل آپ کا جمع ہے. تو جملہ فعلیہ کا اہم ترین قاعدہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جب آپ کا فائل اسم ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ واحد آئے گا. واحد کہاں سے آئے گا, وہ تھرڈ پرسن کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے نا, تو تھرڈ پرسن میں جو واحد کا صیغہ ہے آپ کا وہ کون سا ہے, دخل. لڑکا داخل ہوا, دخل الولد. میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ فاعل حالت رفع میں ہوتا ہے. ہم نے ضمیر حالت رفع والی چھپی میں معلوم اس میں کی تھی نا, تو اب جب ظاہر ہوگا تو اسے بھی ہم نے حالت رفع میں رکھنا ہے. دخل الولد, لڑکا داخل ہوا. دو لڑکے داخل ہوئے, فائل آپ کا ظاہر ہے, فیل کیا آئے گا, واحد ہی آئے گا. وہاں آپ نے دخلا کیا تھا اس لیے کہ آپ کا فائل ضمیر تھا, اب ظاہر ہو گیا تو فیل واحد آئے گا, دخلا. اور فائل مثنی ہے آپ کا, الولدو کا مثنی کیا ہوگا, الولدانی. دخل الولدان, لڑکے داخل ہوئے, دخل دخل الاولاد, لڑکے داخل ہوئے. دونوں طرف غور کریں. ایک ایگزامپل آپ کو سمجھ میں آ گئی تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ فیل میں کبھی مار نہیں کھائیں گے, ذہن رکھیے گا یہ, ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں. فائل جملہ فعلیہ میں ہونا ہی ہونا, دو صورتوں میں ہو سکتا ہے, یا ضمیر کی صورت میں ہوگا یا ظاہر کی صورت میں ہوگا. ضمیر کی صورت میں ہوگا تو گردان چلے گی, یہ یاد رہ جائے گی بات. جب ظاہر ہوگا اور وہ تھرڈ پرسن کی صورت میں ہوگا تو آپ نے فیل کو
واحد استعمال کرنا ہے, چاہے آپ کا فاعل واحد ہو, مسنا ہو یا جمع. البتہ جنس کا لحاظ رکھا جائے گا. ٹھیک ہے, جنس کا لحاظ رکھا جائے گا سے کیا مراد ہے؟ آخری بات آج کی. بلکہ میں اس کو اب ڈائریکٹ آپ کے سامنے عربی کے جملے لکھتا ہوں. وہ داخل ہوئی کہ عربی کیا ہوگی؟ داخلت. وہ دونوں داخل ہوئی, داخلتا. وہ سب داخل ہوئی, دخلنا. لڑکی داخل ہوئی. اب فائل آپ کے مونس آ گیا نا, تو اب فیل بھی آپ نے مونس ہی لگانا ہے. آپ کو تھرڈ پرسن میں جو واحد کی جگہ پر دو سیکھے ملیں گے نا, مذکر کے لیے داخلہ اور مونس کے لیے داخلت. تو اب مونس آپ کا فائل آ گیا, تو مونس کا فرق آپ نے رکھنا ہے. تو داخلت اب دیکھیں, کوئی نئی بات نہیں ہے. تا بھی ساکن ہے, لام بھی ساکن ہے. ساکن کو آگے ملاتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ زیر دیتے ہیں. دخلت البنت, لڑکی داخل ہوئی. دو لڑکیاں داخل ہوئی, اس کی عربی کیا ہوگی؟ دخلت البنتانی. اور لڑکیاں داخل ہوئیں, دخلت البنات. جملہ فعلیہ کا اہم ترین قاعدہ سٹارٹ میں نے لے دیا ہے. کیا ہے وہ؟ کہ جملہ فعلیہ میں اگر آپ کا فاعل اسم ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ واحد آتا ہے, چاہے فاعل واحد ہو, مسنا ہو, جمع ہو. البتہ جنس کا لحاظ رکھا جاتا ہے. فاعل آپ کا مذکر تھا تو ہم نے فعل مذکر استعمال کیا, فاعل ہمارا مؤنث ہوا تو ہم نے فعل مؤنث استعمال کیا. ٹھیک ہے, یہ بہت اہم چیز ہے. اسے ہی ہم یہاں سے کل سٹارٹ لے کر آگے لے کے چلیں گے. کل کا دن ویسے تو ہر دن ہی آپ کے لیے عربی گرامر کے اعتبار سے اہم ترین ہوتا ہے, لیکن کل کا دن آپ کے لیے واقعی بہت اہم ہوگا. اس میں بہت ساری چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سامنے آئیں گی, قرآن مجید کے حوالے سے بھی آپ کو سمجھنے میں مدد دیں گی. تو اپنے شوق, ذوق, جذبے کو برقرار رکھتے ہوئے اللہ سے ضرور دعا کرتے رہیں کہ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.